अस्सलाम वालेकुम दोस्तों। कुछ मेरे दोस्तों को जो फ्रिज के टेक्नीशियन है या एसी फ्रिज के टेक्नीशियन है उनको पता होगा कि ये क्या पार्ट्स है। तो जिनको नहीं पता मैं बता देता हूँ। ये फ्रिज के कंप्रेसर की रिले है जो कंप्रेसर को ऑपरेट कराती है, और साथ ही इसके ऊपर ये ओवरलोड लगा हुआ है जो कंप्रेसर को ओवर हीट होने पर ट्रिप करा देता है, यानी कि स्विच ऑफ करा देता है। और जैसे ही कंप्रेसर ठंडा होता है, ओवरलोड भी ठंडा होता है, तो कंप्रेसर को दोबारा ऑपरेट करा देता है। ऐसी बहुत सारी मालूमात के लिए हमारा यूट्यूब चैनल सब्सक्राइब करें और काफ़ी सारी मालूमात हासिल करें। थैंक यू टू वॉच।